कभी ठंडी में मुंह पर ढक के नहीं सोया। ठंडी पड़ गया बच्चे ना रहते थे उधर ही चलते इधर पानी का मगरमच्छ की तरह। सारे बच्चों को है बस। ये सब मानते ही ना। हाँ मेन दिक्कत यही ना। मगरमच्छ शाम के किनारे आउट है। पता चला ऐसे खड़े रहो पीछे फोटो खींचो मोबाइल लेके चल रहे हैं। वीडियो नहीं पहले रियल ऐसे लग रहा है दिखाता हॉलीवुड वाले। नहीं वो दीदी बताई तो फिर मैंने नेट पर सर्च किया। मुझे पता चला। बताई। हाँ नहीं नेट पर